मैं परवेज़ आलम अरुणाचल प्रदेश आया हुआ हूँ मामा के साथ घूमने। ये जंगल देखो कितना सुंदर है, घूमने वूमने का जगह है इधर, बहुत अच्छा जगह है। यहाँ पर शेर, चीता, वनमानुष, हिरन, बंदर सब है। चलो मैं आपको आगे की ब्लॉगिंग बताता हूँ कैसा है नज़ारा। देखो सीढ़ी से हम आ रहे हैं, आगे सब फैमिली गया हुआ है मेरा। यहाँ हम पिकनिक मनाने आए हैं। हम आ रहे हैं असम से, दूसरे स्टेट में आ गए अरुणाचल प्रदेश। देखो आगे कितना अच्छा जगह है, देखो। ये देखो सब है। ब्लॉगिंग कर रहा था। यहाँ देखो बैठने का जगह है। मामी जा रही है मेरी, इधर बड़की मामी। ये बड़की मामी है, छोटी मामी है। नहीं क्या है ना, आसान सा जगह है। ये देखो मेरी मामी थक गई, इधर घूर घूर के देख रही है।